हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ProTalent एंड आई एम श्योर आप सबकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी फॉर क्लैट एंड प्लीज कंटिन्यू पुटिंग योर एफर्ट्स फॉर क्लैट. बिलीव मी, इट विल गिव यू लॉट ऑफ बेनिफिट्स इन लॉन्ग रन. सो लेट्स स्टार्ट विद दिस अवर फर्स्ट मॉड्यूल. अप्रैल महीने में वी विल बी इन अ पोजिशन टू गिव यू अ क्लब्ड मॉड्यूल ऑफ यू कैन से अ कपल ऑफ वीक्स. सो दिस इज वन ऑफ दैट मॉड्यूल एंड पॉसिबली will be in a position to give you some round two modules for this particular month. Okay, chali, great. Let me start with the first question here. This is most probable question answer part for CLAT. GSAT 6A, which was launched recently, launch kiya gaya, uske do din ke baad, uske saath jo communication hona chahiye tha, wo communication khatam ho gaya. So that is basically a communication satellite is the answer. Okay, it is a communication satellite, GSAT 6A. While IRNSS, which is Indian Regional Navigation Satellite System, that is for the navigation purpose. Okay, moving further, question number two. In our country, which city will become the first one to supply Bharat stage 6 grade fuel? Stage 6, which is basically a fuel as well as engine related, you can say standards hote hain. इंडिया में जितने भी अभी व्हीकल है, ऑल व्हीकल्स फ्रॉम 1st ऑफ अप्रैल 2017 ऑनवर्ड्स आर भारत 4 कॉम्प्लायंट एंड वी विल स्किप भारत 5 एंड विल गो टू भारत 6. ओके, एंड इट इज दिल्ली इज रेडी विद द भारत स्टेज 6. क्वेश्चन नंबर 3, राजस्थान फर्स्ट मेगा फूड पार्क विल कम अप वेयर? इट विल कम अप एट अजमेर. प्लीज याद रखिएगा. क्वेश्चन नंबर 4, नेम द स्टेट गवर्नमेंट which has increased, this is a very good question, which has increased retirement age for their employees from 62 years to 65 years, and that is by Madhya Pradesh. Number 5, as per Indian Cellular Association, India has overtaken which country to become second largest producer of mobile phones in 2017. So this is basically China. So we have replaced China, we have overtaken China. Number 6, NASA partnered with which of the following to launch TESS? Ye humne last time baat kari thi, that is Transiting Exoplanet Survey Satellite. This is, they have tied up with SpaceX. Private company hai, Elon Musk ki ye private company hai. They are also running Tesla and this is SpaceX. Number 7, World Health Day is celebrated on 7th April. Every year it is celebrated on 7th April. What is the theme for 2018? The theme this year is universal health coverage. Everyone, everywhere. Coming to question number 8. Tiangong 1, which was burned up over the Pacific Ocean. So ye Tiangong, jo China ka satellite tha, jo gir gaya, and it was burned down and it landed in the Pacific Ocean. So it is belonging to China. Coming to number 9, how many Kirti Chakra did Ramnath Kovind, President of India, recently confer at the Defence Investiture Ceremony held at Rashtrapati Bhavan? This year, one person received this Kirti Chakra. Okay, so please give me the name of that person in the comment section. Okay, please give me that. Number 10, India-based Neutrino Observatory is coming up where? We have been asking these questions many times in a different format. Bodhi Hills, Tamil Nadu mein ye aa raha hai, Neutrino Observatory. Number 11, oxytocin is in the news and it is being misused in where? So it is given to milking animal ko ye diya jata hai and it is creating lot of hormonal changes. So that's why it has been banned. Government ne usko ban kar diya hai. उसका इंपोर्ट करवाना. नंबर 12 इज व्हिच स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज बैक स्टैच्यू इज गोइंग टू बी एडेड एट द मैडम टुसाड दिल्ली. मैडम टुसाड दिल्ली में आ चुका है, ठीक है, एंड वी हैव अ स्पोर्ट्स पर्सन विराट कोहली विल बी देयर. नंबर 13, ब्लैक बक वाज इन द न्यूज स्पेशली इन द सलमान खान केस एंड व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ रेवर्ड व्हिच कम्युनिटी
रेवर्स दिस एनिमल, मतलब ब्लैक बक को वो एक तरीके से घर का सदस्य मानते हैं, उस हद तक की ये पूजा करते हैं। सो दैट्स अ बिश्नोई कम्युनिटी जिन्होंने ही सलमान खान के खिलाफ बहुत सारे विटनेसेस दिए थे। नंबर 14, नेशनल मैरिटाइम डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन एवरी ईयर, इट इज ऑब्जर्व्ड ऑन 5th April। नंबर 15, विच सैटेलाइट डिड चाइना रिसेंटली लॉन्च अबाउट इट्स लॉन्ग मार्च 3B रॉकेट। लॉन्ग मार्च 3B रॉकेट के द्वारा इन्होंने अपना एक सैटेलाइट लॉन्च किया। द सैटेलाइट्स नेम इज बाइडू। ओके, दिस इज अ नेविगेशन सैटेलाइट, बाइडू इज देयर सर्च इंजिन एंड दिस इज ऑल्सो नेविगेशन सैटेलाइट। नंबर 16, पिंक बोलवॉर्म डिजीज इज क्वाइट इन द न्यूज, इवन द बीटी कॉटन, दैट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड बीटी कॉटन आर ऑल्सो अफेक्टेड बाई दिस पिंक बोलवॉर्म, दैट्स अ बिग प्रॉब्लम। ओके, सो आंसर इज कॉटन। ठीक है, याद रखेगा, इंडिया में एकमात्र जीनेटिकली मॉडिफाइड अगर कोई चीज चल रही है, सो दैट इज कॉल्ड बीटी कॉटन एंड नाउ वी हैव अप्रूव्ड बीटी मस्टर्ड। ओके, मूविंग फर्दर, नंबर 17, विच स्टेट्स चीफ मिनिस्टर हैज अनाउंस्ड रेजिंग रिटायरमेंट एज, ये अभी हमने वापस बात करी, आंसर इज मध्य प्रदेश। ठीक है, ये क्वेश्चन आगे आ चुका है, नेम द स्टेट विच लॉन्च रितु बंधु, रितु बंधु इज बींग लॉन्च बाय तेलंगाना, इट इज लॉन्च बाय तेलंगाना। कमिंग टू नंबर 19, नेम द कंट्री विच टेस्टेड देयर न्यू ICBM कॉल्ड सरमत, सरमत इज इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, इट कैन बी लॉन्च एनीवेयर एंड कैन गो एनीवेयर इन द वर्ल्ड एंड इट इज बाय रशिया, रशिया डिड इट। नंबर 20, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज अ न्यू एक्टिंग चेयरपर्सन, सो दिस इज एन एक्टिंग चेयरपर्सन ऑफ NGT, इट इज जस्टिस जावद रहीम, दैट इज द आंसर। नंबर 21, इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट वॉज इनोग्रेटेड एट रक्सोल बिरगुंज बॉर्डर एंड दिस इज बिटवीन इंडिया एंड विच अदर कंट्री, सो इट इज इंडिया एंड नेपाल, इंडिया और नेपाल के बीच में दिस इज इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट विच इज कमिंग अप। नंबर 22, 12,000 HP इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव वॉज मैन्युफैक्चर्ड, सो भैया 12,000 HP का एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव है जो एक एल्स्टोम कंपनी के साथ बना के हमने बनाया, इट हैज बीन ऑल्सो आई थिंक टेस्टेड। ओके, सो एल्स्टोम इज फ्रॉम विच पर्टिकुलर कंट्री, इट इज फ्रॉम फ्रांस। नंबर 23, फ्रैंक वॉल्टर स्टेनमेयर, ही रिसेंटली विजिटेड इंडिया एंड इज अ प्रेसिडेंट ऑफ जर्मनी, रिमेंबर जर्मनी के चांसलर है, दैट इज शी इज द हेड ऑफ द जर्मनी रियल हेड एंड दैट इज एंगेला मेरकल। ओके, एंगेला मेरकल इज द जर्मनीज चांसलर। कमिंग टू क्वेश्चन नंबर 24, GSLV F08 लॉन्च GSAT-6A इनटू जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट। ओके, एंड इट वाज लॉन्च्ड थ्रू सतीश धवन स्पेस सेंटर, सो वेर इज दिस सतीश धवन स्पेस सेंटर लोकेटेड, इट इज लोकेटेड एट श्री हरिकोटा। नंबर 25, इंडियाज हाई स्पीड इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव विद 12,000 HP इंजिन हैज बीन फ्लैग्ड ऑफ बाय प्राइम मिनिस्टर फ्रॉम माधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री, इट इज सिचुएटेड वेयर, सो माधेपुरा इज सिचुएटेड एट बिहार। नंबर 26, MD एंड CEO ऑफ एक्सिस बैंक शिखा शर्मा इज गोइंग टू स्टेप डाउन फ्रॉम 31st December 2018, शी इज एन MD एंड CEO ऑफ एक्सिस बैंक, याद रखेगा she was CEO since 2009. Coming to question number 27, 11th edition of World Hindi Conference was hosted by Mauritius, याद रखिएगा Mauritius से सबसे ज्यादा FDI इंडिया में आता है। Number 30, गगन शक्ति is the biggest combat exercise of the Indian Air Force, so answer would be Indian Air Force, सबसे बड़ी इंडिया की एक्सरसाइज एट पाकिस्तान एंड यू कैन से चाइना के बॉर्डर के पास। नंबर 30, इंडिया डोनेटेड $1 million फॉर स्वाजीलैंड नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एजेंसी, ठीक है, स्वाजीलैंड में डिजास्टर हुआ है और उसकी वजह से हमने ये डोनेट किया है। इन द ओवरऑल टॉप इंस्टीट्यूशंस रैंकिंग विच ऑफ द फॉलोइंग हैज बिकम नंबर 1, इट इज IISc बेंगलुरु, दैट इज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बेंगलुरु इज एट नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 31, इंडियाज फर्स्ट इंसेक्ट म्यूजियम इज कमिंग अप एट कोयंबटूर। ओके, नंबर 32, कड़कनाथ चिकन गैट्स जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिस बिलोंग्स टू मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में ये जो कड़कनाथ चिकन है उनको GI टैग मिला हुआ है,
इनके अंदर आयरन पाया जाता है, प्रोटीन की मात्रा इनमें ज्यादा होती है। नंबर 33, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट लॉन्च्ड कूल ईएमएस सर्विस बिटवीन इंडिया एंड विच अदर कंट्री, इट इज जापान। इट्स अ वन वे फ्रॉम जापान, फूड कैन कम टू इंडिया, ठीक है, एक दिन में वहां का सामान यहाँ पे ट्रांसफर किया जाएगा, रेफ्रिजरेटेड बॉक्सेस में रखा जाएगा। 34, हु अमंग द फॉलोइंग चोजन एज अ प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर टू, वी कैन से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ही इज के विजय राघवन, ही रिसेंटली रिप्लेस द ओल्ड गाय, ठीक है, यू हैव टू टेल मी द नेम ऑफ दैट ओल्ड पर्सन। कमिंग टू क्वेश्चन नंबर 35, फॉर्मर चेयरमैन ऑफ सीबीएसई मिस्टर विनीत जोशी विल बिकम द फर्स्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। नाउ दिस टेस्टिंग एजेंसी विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल हायर एजुकेशन टेस्टिंग एग्जामिनेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 36, नेम द कंट्री विच लॉन्च ट्विन बाइडू 3 मीडियम अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट इन द स्पेस, दैट इज चाइना, बाइडू ने लॉन्च किया है, ठीक है। 37, नेम द कंट्री विच सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड इंडिजिनियसली डिजाइन एंड बिल्ट न्यूक्लियर केपेबल सबमरीन लॉन्च क्रूज मिसाइल कॉल्ड बाबर 3, इट वॉज लॉन्च बाई पाकिस्तान, पाकिस्तान ने इसको एक तरीके से अप्रूव किया है। नंबर 38, टियांगोंग 1 विच इज आउट ऑफ कंट्रोल ऑफ स्पेस लैब बर्न इन द स्काई ओवर द पैसिफिक ओशन, इट वॉज द स्पेस लैब लॉन्च बाय चाइना। नंबर 39, सिडबी सेलिब्रेटेड इट्स फाउंडेशन डे ऑन 2nd April, इट्स हेडक्वार्टर इज इन लखनऊ, याद रखिएगा, दिस इज एन इंपॉर्टेंट वन एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन वी हैव। 114th मीटिंग ऑफ परमानेंट इंडस कमीशन वॉज हेल्ड बिटवीन इंडिया एंड विच अदर कंट्री, सो इंडिया एंड पाकिस्तान एज अ डिस्प्यूटेड प्लेस इंडस, और इसका इंडस का कमीशन बना के रखा है परमानेंट इंडस कमीशन, और उसकी 114th मीटिंग अभी हुई थी। ओके, सो विद दिस वी क्लोज दिस मॉड्यूल एंड वी थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर क्लैट, एंड डू नॉट मिस आउट टू गिव ऑल योर फीडबैक टू अवर चैनल। थैंक यू वेरी मच।